हेलो फ्रेंड्स, मैं सजल बात कर रहा हूँ। मैं आज आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ ऐसा एक भयानक वीडियो जो आपका भी यूट्यूब पर नहीं देखा होगा। चलो फ्रेंड्स, भयानक क्या है। आज मैं ये जो ट्यूबलाइट होता है ना, इस ट्यूबलाइट मैंने मिक्सर मशीन के अंदर डालने वाला हूँ और देखूँगा मेरा मिक्सर मशीन इस ट्यूबलाइट को चाकनी बांध पाएगा कि नहीं। चलो फ्रेंड्स, देखते क्या होता है। ये है फिलिप्स कंपनी का मिक्सर ग्राइंडर। हम लोग देख पा रहे हो, ये देखो फ्रेंड्स, ये फिलिप्स कंपनी का मिक्सर ग्राइंडर। ये देखो फ्रेंड्स, फिलिप्स कंपनी का 500 वाट का मिक्सर ग्राइंडर। बहुत ही कमाल का मिक्सर ग्राइंडर। चलो फ्रेंड्स, देखते हैं ये हमारा आज का एक्सपेरिमेंट्स कमाल कर पाएगा कि नहीं। चलो फ्रेंड्स, देखते हैं। You say that I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay. 'Cause I'm floating in your orbit. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck. Push me away, you understand. There's nothing left to say. इस ट्यूबलाइट को इसके अंदर डालने वाला हूँ। चलो फ्रेंड्स, Cause I don't wanna walk away. Cause I don't wanna walk away. Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm stuck in your space. It's my luck. Push me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand. हेलो फ्रेंड्स, आप ऐसा घर पे करने की कोशिश मत कीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही खतरनाक है। Apart. Even though you told me to get back your heart, still spinning inside your orbit. Say that I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay. 'Cause I'm floating in your orbit. ये देखो फ्रेंड्स, मेरा हाथ का क्या हो गया है, देखो आप लोग देख पा रहे हैं। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग घर पे ट्राई करने की कोशिश मत कीजिएगा। 'Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm कोई बात नहीं। 0 1 2 3। चलो फ्रेंड्स, देखते हैं क्या है। Cause I don't wanna walk away. Pull me back, take my hand, call my name. You understand, I wanna stay. Cause I don't wanna walk away. चलो फ्रेंड्स, देखते। ओ माय गॉड, ये देखो इतनी सारी धुआं निकल रही है इसके अंदर से। Cause I don't wanna walk away. ये देखो फ्रेंड्स, ये पूरा शुगर की तरह हो गया। देख पा रहे हो, ये पूरा शुगर की तरह दिखाई दे रहा है। Even though you told me to get back your heart, I still spin inside your orbit. ये शुगर नहीं है, ये हमारा ट्यूबलाइट। Start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay. 'Cause I'm floating in your orbit. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck. Push me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name. You understand, I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल और भी मज़ेदार वीडियो पाने के लिए।